घर के मुख्य द्वार पर भूल कर भी ना रखें ये 3 चीज, नहीं तो हो जाओगे बर्बाद। दर दर की ठोकरें खानी पड़ेगी। दरवाजे पर कौन सी 3 चीज नहीं रखना चाहिए, चलो आपको बताते हैं। इससे पहले माता रानी, जो कोई भी आपके चरणों में लाइक एवं सब्सक्राइब समर्पित करे, उसके घर में कभी सुख समृद्धि और वैभव की कमी नहीं होने देना। चलो बताते हैं। नंबर 1, घर की मुख्य दरवाजे पर कभी भी भूलकर झाड़ू नहीं रखनी चाहिए। यह एक दरिद्रता का संकेत है। ऐसा करने से कुल लक्ष्मी घर में प्रवेश करती है। नंबर 2, घर के मुख्य द्वार पर कभी कांटे वाले पेड़ या फूल नहीं लगना चाहिए। ऐसा करने से घर में झगड़े होते रहते हैं।